أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وليخشى الذين لو تركوا من خلفهم ذرية ضعافا خافوا عليهم فليتقوا الله وليقولوا قولا سديدا إن الذين يأكلون أموال اليتامى ظلما إنما يأكلون في بطونهم نارا وسيصلون سعيرا یہ سورہ نساء کی آیت نمبر 9 اور 10 ہے. اس میں بھی میراث سے متعلق ایک بات بیان کی گئی ہے, بلکہ دو باتیں بیان کی گئی ہیں. جب آپ کے سامنے ترجمہ آئے گا تو سمجھ میں آ جائے گا. وليخش, اور چاہیے کہ ڈرے. الذین, وہ لوگ, لو ترکو, کہ اگر وہ چھوڑیں, من خلفہم, اپنے پیچھے, ذریتن, اولاد, ضعافن, کمزور. ایک آدمی مرتا ہے اور وہ اپنے پیچھے چھوٹے چھوٹے بچے چھوڑتا ہے. خافو علی, تو ان کو ڈر لگتا ہے ان کے اوپر, یعنی ان کا نقصان نہ ہو جائے, ان کو کون پالے گا. فلیتقو, تو چاہیے کہ ڈرے اللہ تعالیٰ سے. اب یہ بہت ذہن کو الجھا دینے والی آیت ہے کہ کیا مطلب. مطلب تو بعد ہی آئے گا. وَلْيَقُولُوا, اور چاہیے کہ وہ کہیں, قَوْلًا سَدِيدًا, سیدھی بات. ایک آیت یہاں پر ہو گئی. اِنَّ الَّذِينَ بَيَقِينًا, بے شک وہ لوگ, يَأْكُلُونَ, جو کہ کھاتے ہیں, اموال الْيَتَامَى, یتیموں کا مال, ظُلْمًا, ناحق طریقے پر, مصب کر کے, ہڑپا کر. انما, صرف, اس کے سوا نہیں. دوسرا ترجمہ صرف. صرف یا اکلونا, وہ کھاتے ہیں, فی بطونہم, اپنے پیٹوں میں, آگ, نارن, آگ. جہنم کو بھی کہتے ہیں, آگ کو بھی کہتے ہیں, اور اصل تو جہنم کو بھی اسی وجہ سے کہتے ہیں کہ جہنم میں آگ ہے. وسیصلون, اور ان قریب داخل ہو جائیں گے وہ لوگ. اس سین جو آیا ہے اس کا ترجمہ ہو رہا ہے ان قریب سے, اصل ہے یصلون, اور ان قریب و داخل ہوں گے دوزخ. سعیر کا لفظ استعمال ہوا ہے, وہ آگ جو کہ بھڑکا دینے والی ہو, بھڑک رہی ہو, تو وہ جہنم ہی ہے. اس وجہ سے اس کا ترجمہ جہنم سے کر دیا. کیا بات بیان کی گئی ہے ان آیتوں میں, تفسیر پڑھ لیجیے, اس سے اندازہ ہوگا آپ کو. پھر میں اور زیادہ کھولنے کی کوشش کروں گا. اور پھر حق تعالیٰ نے بے قصور پر رحم کھانے اور تمام مال خود ہڑپ کر جانے اور میت کے معصوم بچے کو محروم کر دینے کے متعلق ارشاد فرمایا. کسی صاحب کے سامنے بات کھل جائے گی کہ اس آیت کا تعلق کس سے ہے, کہ یہ آیا کہ ان لوگوں کو ڈرنا چاہیے کہ اگر وہ ان کی اپنی اولاد ہوتی اور چھوٹے چھوٹے سے بچے ہوتے اور ان کا انتقال ہو جاتا. اب یہ بتلاؤ, ایک باپ کس حالت میں مر رہا ہے اپنے بچوں کو چھوڑ کر, چھوٹے چھوٹے کمزور, وہ کیا سوچے گا؟ اس کو کتنا ڈر لگ رہا ہوگا ان کی تربیت کے بارے میں, کہ ان کا خرچہ کون اٹھائے گا, ان کو کون پالے گا, ان کی ذمہ داری کون اٹھائے گا. تو اسی طریقے سے جب کسی آدمی کا انتقال ہو جائے اور اس کے مثال کے طور پر پیچھے چھوٹے بچے ہیں, تو بعض مرتبہ جو آج کے دور میں بھی چچا یا تایا یا کوئی اور سارا مال خود ہڑپا لیتے ہیں اور ان بچوں کو میراث سے محروم کر دیتے ہیں, تو یہ بتلاؤ, اگر تمہارا انتقال ہوتا اور تمہارے بچے طرح ہوتے, کیا تم اس کو بات کو گوارا کر سکتے تھے کہ ہمارے بچوں کو کوئی اسی طریقے سے میراث سے محروم کر دے؟ تو شرم کی بات بھی ہے اور اللہ تعالی سے ڈرنے کی بات بھی ہے کہ جب تم خود اپنے لیے اس کو تیار نہیں ہو تو دوسروں کے لیے کیوں یہ حرکت کرتے ہو اور دوسروں کا مال کیوں کھا جاتے ہو. یہ ہے اصل اس آیت کا مقصد, کہ ذرا سوچو, اگر تمہارے مرنے کے بعد تمہارے ننے ننے بچے رہ جائیں, یعنی تم مر جائیں,
मर जाओ और ये बच्चे बाकी रहें, और वो मजबूरी में दूसरे के आगे हाथ फैलाएं, भीख मांगे, तो तुम इसको पसंद करोगे? तो फिर जब किसी का इंतकाल हुआ है तो तुम क्यों उसका माल हड़पा लेते हो, उसके बच्चों को क्यों महरूम करते हो तुम? बस तुम उन बच्चों को और बेकसों पर तरस खाओ और उनको उनके हक से महरूम न करो, वरना कल तुम्हारे मरने के बाद तुम्हारे बच्चों को भी इस तरह महरूम किया जा सकता है और ये भी इसी तरह भीख मांगते फिरेंगे। ये एक आयत हो गई, आयत नंबर 9। अब इसको तर्जमे से मिला लीजिए। आयत नंबर, और ऐसे लोगों को डरना चाहिए। पहले तो अल्लाह ताला ने लफ्ज डरना बोला है, क्योंकि असल यही है कि वो इस बात को सोचे कि खुदा ना खास्ता अगर मेरे ऊपर ये पड़ गई जिस तरीके से आज इसके ऊपर बच्चों पर पड़ रही है, उसको मिसाल के तौर पर नौजवानी की मौत हो गई, तो मेरी भी तो हो सकती है चंद दिनों के बाद मौत। तो जिस तरह इस बच्चों को मैं तड़पा रहा हूँ, मेरे बच्चों को भी कोई तड़पाएगा। मेरी बीवी को इस तरह मैं इसकी बीवी को हिस्सा नहीं दे रहा हूँ, मेरी बीवी को भी कोई ऐसा ही हिस्सा नहीं देगा। तो अल्लाह ताला ने खास तौर पर यहाँ एक कानून बयान कर दिया कि जब आदमी किसी के साथ गलत काम कर रहा है तो सोचे कि उसके ऊपर भी पड़ेगी, इधर से नहीं तो उधर से थप्पड़ तो लगना यकीनी है। ऐसा नहीं है कि बिल्कुल उसी रास्ते से आपको तकलीफ पहुंचे, दूसरी तरीके से थप्पड़ लगेगा, बीमारी आएगी, या फिर ऐसी टेंशन आएगी कि पैसों का होना ना होना बराबर हो जाएगा, या फिर ऐसी मुसीबत आएगी घर के अंदर कि पैसों के बाद भी आदमी का सुकून छिन जाएगा। कुछ भी होगा अल्लाह ताला छोड़ेंगे नहीं, क्योंकि अल्लाह ताला जालिम को छोड़ते नहीं। और यकीनन जो मीरास का माल खा रहा है और दूसरे को महरूम कर रहा है, उससे बड़ा जालिम कौन हो सकता है? तो ऐसे लोगों को डरना चाहिए, ये है असल बात। उसके बाद अब एक मिसाल दी कि अगर अपने बाद छोटे छोटे बच्चे छोड़ जाएं तो उनकी फिक्र हो, तो जिस तरीके से अपने बच्चों की फिक्र है दूसरों की भी तो करो, यही तो असल इंसानियत है। और लोग कहते हैं कि मुसलमानों के अंदर इंसानियत नहीं होती। अरे अगर मुसलमानों के अंदर नहीं है तो उनकी गलती है, ऐसा नहीं है। नाउज़ बिल्ला, इस्लाम इंसानियत नहीं सिखाता, इससे बढ़कर क्या इंसानियत हो सकती है कि कुरान कह रहा है कि अपने ऊपर सोचो, अपने ऊपर तुम्हारे ऊपर क्या पड़ेगी उसको सोचो, और यही तो अखलाक है, इससे बढ़कर क्या अखलाक हो सकते हैं। तो उन लोगों को चाहिए कि खुदा ताला से डरे। फिर साफ साफ ये कहा, देखो अल्लाह से डरो, ऐसा नहीं है कि उसका बाप चला गया, उसके बाप का इंतकाल हो गया, उसके बच्चों को उसकी बीवी को तुम सताते रहोगे तो उसको कोई पुरसान हाल नहीं होगा। अल्लाह ताला है, अल्लाह ताला तुम्हारी गर्दन मरोड़ भी सकते हैं, और जिन पैसों को तुम हड़पा रहे हो उन पैसों को तुम्हारे ही खिलाफ इस्तेमाल भी करवा सकते हैं। तो अल्लाह ताला से डरो, ये है असल अल्लाह ताला से डरना। ये नहीं खाली आदमी कहीं हमें अल्लाह से डर लगता है, डरने के बाद कुछ करे तो तभी तो समझा जाता है आदमी डरता। और मौके की बात कहें, मौके की बात का मतलब है सही बात कहें, ये नहीं है कि अपने पास पैसे आ रहे हैं तो झूठ बोल दिया, धोखा दे दिया, दूसरे के 5,000 रुपए 10,000 रुपए मारने के चक्कर में झूठ बोलना शुरू कर दिया, दोगली पॉलिसी इख्तियार करनी शुरू कर दी, ये नहीं। सदीदा, सीधी सीधी बात, इंसाफ की बात, सच बात, बगैर धोखे की बात, बगैर मिलावट की बात, बगैर लड़ाई झगड़े की बात, सदीदा बिल्कुल सीधी बात है। अब ये मौके की बात से इतना मसला हल नहीं होगा जितना सदीदन का तर्जमा अगर सीधा करें तो ज्यादा मेरी तो समझ में आता है। अल्लाह ताला आलम सवाल। आयत नंबर 10 है, इसमें तो यही है कि खुदा ना खास्ता अगर किसी का इंतकाल होता है और वो पीछे बच्चे छोड़कर मरता है तो इन बच्चों को यतीम कहलाया जाएगा, ये नाबालिग हैं और इनके बाप का इंतकाल हो गया। अब चचा आता है और उनका माल खा रहा है, उनको देता नहीं, या उनकी तरबियत में कुछ कमी कर रहा है, यानी उनका हक मार रहा है, किसी भी तरीके से उनका माल खाता है, दे तो रखता है बच्चों को लेकिन थोड़ा थोड़ा चोरी करता रहता है, ये उनके ऊपर खर्चा करता है, 5,000 का और ले लेता है उनके बच्चों के माल में से 10,000, तो हर सूरत से माल खाना हो जाएगा। तो ये यतीम का माल खाना हुआ, और यतीम का माल खाने के बारे में अल्लाह ताला ये फरमा रहे हैं कि उसके बाद आखिरी आयत में यतीमों का माल हड़प करने वालों को गफलत की नींद से बेदार किया है कि उनका जो माल आज तुम खुशी खुशी मजे से लेकर खा रहे हो
ये कल कयामत के दिन तुम्हारे लिए अंगारे बन जाएगा, यानी ये हकीकत में लुकमे नहीं है, ये जहन्नम के अंगारे हैं, ये हकीकत में मिठाइयाँ नहीं है, ये हकीकत में जहन्नम के अंगारे तुम अपने पेट में भर रहे हो। बस ये दुनिया का फर्क है कि इस दुनिया में तुम्हें ये लुकमे और सोने और चांदी के दिख रहे हैं, मिठाइयाँ दिख रही हैं, और इस वक्त तुमको ये पैसे दिख रहे हैं, लेकिन जब दुनिया बदलेगी तो यही पैसे और यही लुकमे और यही मिठाइयाँ जहन्नम के अंगारे बन जाएंगे। इसको बार बार मैं कहता हूँ कि यह है दुनिया और आखरत। एक हिंदू है वो तो मजे लेके खाएगा, उसे तो दिख रहा है कि मुझे लाखों मार रहा हूँ मैं, मस्ती मार रहा हूँ। अगरचे जो सही इंसान होता है वो हिंदू हो, यहूदी हो, ईसाई हो, ऐसा नहीं करता, लेकिन हमारे इस्लाम के अंदर जो असल क़यामत बुनियाद रखी गई है, हिसाब किताब जजा सजा, ये देखो खा तो रहे हो लेकिन ये आग बनेगा। इस वक्त तुम अपनी जान किसी तरह भी ना बचा सकोगे और जहन्नम में जलते रहोगे। तो ये है असल, आज के मजे के चक्कर में उस वहां से गाफिल मत हो जाना। चुनाचे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की मेराज के मेराज की रात का वाक्य बयान करते हुए नकल किया गया कि मैंने देखा कुछ लोगों के होंठ ऊंट के होंठ की तरह है। ऊंट के होंठ अगर आपने देखो बहुत बुरे से होते हैं, नाउज़ बिल्ला, मोटे मोटे से होते हैं, और फरिश्ते उन्हें घसीट कर उनके मुंह में जहन्नम के पत्थर ठूंस रहे हैं। एक तो घसीट रहे हैं और फिर जहन्नम मुंह खोल कर पत्थर मुंह में सूट रहे हैं, और जो उनके पेट में पहुंचकर पीछे के रास्ते से निकल जाते हैं, लेटरिन के रास्ते से। अब एक आदमी सोच ले कि मुंह में पत्थर ठोंसा जाए और पत्थर ही की शक्ल में वो बाहर निकल जाए, तो इससे तकलीफ नहीं होगी और क्या होगी, जिससे उनको बेपनाह तकलीफ हो रही है और वो खूब चिल्ला रहे हैं। आपने हजरत जिब्रील से दरियाफ्त किया ये कौन लोग हैं, फरमाए यतीमों का माल खाने वाले। तो जो कुरान में कहा जहन्नम में जाएंगे और ये पेट में अंगारे भर रहे हैं, तो वो भी एक शक्ल है, एक अजाब की वो शक्ल बयान की गई और एक अजाब की ये शक्ल बयान की गई कि ये भी यतीम का माल खाने वालों को जहन्नम में सजा मिलेगी। यतीम तो आप मालूम ही कर चुके किसे कहते हैं, कि वो बच्चा बच्ची जिसके बाप का इंतकाल हो गया। यतीम के बारे में अल्लाह ताला ने बहुत ही सख्त बातें इरशाद फरमाई हैं इस आयत में भी, और आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने भी इस बारे में बहुत ज़्यादा तवज्जो दिलाई है। मिसाल के तौर पर एक हदीस शरीफ में कि बेहतरीन घर वो है कि जिसमें कोई यतीम हो और उसके साथ अच्छाई का मामला किया जाता, और बदतरीन घर वो है जिसके घर में कोई यतीम हो और उसके साथ बुराई का मामला किया जाता हो। तो गोया कि यतीम पर बुनियाद रखी गई है कि आदमी अच्छा है या बुरा, ये देख लो कि यतीम के साथ कैसा मामला किया जाता है। इसी तरीके से आपने ये भी पढ़ लिया होगा कि बड़े बड़े गुना जब आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने बयान किए, फरमाया वो सात हैं, उनमें से सात में से एक ये भी है कि आदमी यतीम का माल खाए। यतीम का माल खाना ज्यादा बड़ा गुना इस वजह से बन गया क्योंकि वो बेचारा लेने का हक नहीं रखता। सामने वाला अगर कोई बड़ा आदमी होगा, बालिग होगा, पड़ोसी होगा, रिश्तेदार होगा, वो आपसे मांगेगा, पुलिस थाने कराकर आपसे माल निकलवा लेगा, लेकिन बेचारा यतीम वो कुछ भी नहीं कर सकता और आप उसका कितने भी माल खा सकते हैं। इसी तरीके से एक हदीस में नकल किया जाता है आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मैं तुमको दो कमज़ोर आदमियों के माल से डराता हूँ कि उनका माल गलत तरीके पर इस्तेमाल मत करना, नंबर एक बीवी, नंबर दो यतीम। ये बीवी का भी यही होता है कि बीवी बेचारी शोहर के खिलाफ क्या मुकदमा दायर करेगी, क्या उससे लड़ेगी, और शोहर उसका माल खाता रहता है, हालांकि बीवी का एक रुपया भी जायज़ करना इस्तेमाल नहीं है जब तक कि बीवी की तरफ से इजाज़त ना। जैसे बीवी के लिए जायज़ नहीं है शोहर का माल इस्तेमाल करना जब तक कि ज़रूरत नहीं है और इजाज़त नहीं है, ऐसे ही बीवी के लिए जायज़। लेकिन आम तौर पर तो इजाज़त होती है, वो मसला अलग है,
ये जब मसला है जब बिल्कुल साफ साफ इजाजत ना हो कि अभी आप इसको अपनी जिंदगी पर फिट करना शुरू कर दें। आयत से मिला लीजिए इसकी तफसीर, आयत नंबर 10। बिला शुबा जो लोग यतीमों का माल बिला इस्तेहकाक खाते हैं। अब यहाँ पर एक बात वही पैदा होगी, बहुत से जाहिल कह लीजिए या अपने आप को ज़्यादा पढ़े लिखे कहते हैं कि कुरान ने तो कहा यतीमों का माल खाए तो गुनाह है, और हम कुछ किसी और तरीके में अगर यतीम का माल इस्तेमाल कर ले तो उसकी इजाज़त होगी। तो उसका जवाब यही है कि कुरान का तरीका है कि वो एक बोलता है माल खाए, लेकिन मुराद यही होता है कि किसी भी तरीके से उसका इस्तेमाल करना। जाहिर सी बात है अकल इस बात को कहती है कि एक आदमी एक बच्चे का माल तुम इस्तेमाल कर रहे हो, कपड़ों में इस्तेमाल करो, चाहे नाली बनवाओ चाहे अपना घर बनवाओ, तो हर सूरत में हराम ही है जब उसकी इजाज़त नहीं है। तो ये मतलब नहीं है कि खाने का मतलब खाना ही है, इस्तेमाल करना असल मुराद है। और इससे वो मसला भी साफ हो गया जो लोग कहते हैं कि कुरान ने तो कहा सूद खाना हराम है, तो इसका मतलब है सूद को दूसरी जगह इस्तेमाल कर सकते हैं खाने के अलावा। ये तो कुरान का तरीका है, यहाँ भी देखे खाना इस्तेमाल किया है। अब ये मतलब थोड़ी है कि यतीम का माल खाना हराम है और बाकी इस्तेमाल करना दुरुस्त हो जाएगा। इसी तरीके से सुअर खिंजीर को भी कुरान ने जब मसला बयान किया वहां भी खाने का लफ्ज इस्तेमाल किया, जहां तक मेरे याद पड़ता है। पता नहीं सही भी बोला मैंने नहीं बोला। चलिए इसको तो भी इस मिसाल को तीसरी मिसाल को छोड़ो। तीसरी बात ये गई बिला इस्तेहकाक, तो अगर हक है मिसाल के तौर पर वो बच्चा यतीम है और आप उसकी जिम्मेदारी उठा रहे हैं और आप गरीब हैं तो उसकी इजाज़त है कि आप थोड़ा बहुत उससे ले लें, ये मसला भी है। और अगर किसी को ये मसला पेश है तो मालूम कर लेना चाहिए, क्योंकि इस मसले में तफसील है, मैं बयान नहीं कर रहा क्योंकि आमतौर पर ज़रूरत महसूस नहीं होती है। और कुछ नहीं अपने शिकम में आग भर रहे हैं, शिकम कहते हैं फारसी में पेट को, यानी हकीकत में ये माल नहीं खा रहे, पैसा नहीं खा रहे हैं बल्कि आग खा रहे हैं। यही है इस्लामी नुक्ता कि जिसको समझना है कि हकीकत जाहिर में देखने में क्या है और हकीकत क्या है। देखने में ये दुनिया इन्नमा ये हुलवतुन खदीरा, आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया देखने में ये दुनिया बड़ी मीठी भी है और बड़ी हरी भरी भी है। मीठी भी आदमी एकदम खा जाता है और हरी भरी को देखता रह जाता है। वैसी ये दुनिया है, कहीं लड़कियां आएंगी कहीं लड़के आएंगे, कहीं माल आएगा कहीं शोहरत आएगी, कहीं कुछ बातें बनाने में मजा आएगा, गीबतें करने में मजा आएगा। तो खुलवतुन खदीरा मीठी भी है और हरी भरी भी है, लेकिन हकीकत हकीकत वही है सुन्नासा। और इसके बाद फरमाया जाली का मताउल हयाती दुनिया, ये सब दुनिया एक जिंदगी गुजारने का एक साजो सामान है, बाकी अल्लाह के यहाँ इसकी कोई हकीकत है नहीं। इन्नमल हयातु दुनिया लईब वला खेल कूद है और कुछ नहीं है। और अनकरीब जलती आग में दाखिल होंगे, यानी पेट में जहन्नम के अंगारे भर रहे हैं। इस पर भी कुरान ने बस नहीं किया बल्कि कहा कि अभी चंद दिन रुक जाओ, बस अनकरीब चंद दिन रुक जाओ, अपनी मौत का इंतजार करो और जल्द ही तुम जहन्नम में दाखिल हो जाओगे। पता लग जाएगा यतीम का माल खाना कितना मजेदार था। अल्लाह ताला अमल की तौफीक अता फरमाए। सुभानअल्लाह बिहम्दिही सुभानकल्लाहु वबिहम्दिक अशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंता अस्तग़फिरुका व अतूबु इलैक। सुभान रब्बिका रब्बिल इज्जति अम्मा यसिफून व सलामुन अलल मुरसलीन वलहम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد.